तो भाई लोग फाइनली मेरे स्लाइस कार्ड 7 दिन में आ चुका है दोस्तों। इस स्लाइस कार्ड को मैं आज अनबॉक्सिंग करने वाला हूँ। इसमें क्या निकलता है क्या नहीं निकलता, ये स्लाइस कार्ड रहा मेरा पोस्ट ऑफिस द्वारा आया, तो मैं इसको अनबॉक्सिंग करने वाला हूँ। ओके, अब वीडियो में बने रहे। तो दोस्तों ये रहा स्लाइस कार्ड। इसमें देखते हैं क्या ये कंपनी भेजा है। यदि आप इसको अप्लाई करना चाहते हैं तो ये वीडियो डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, वहां से आप देख सकते हैं 7 दिन में कैसे आएगा, क्या करना है, आपको कैसे डिटेल फिल करना है, सारा कुछ मिल जाएगा। ये रहा मेरा नाम लिखा हुआ है उसमें, इकॉम एक्सप्रेस से डिलीवरी हुआ, रंजन सिंह, पूरा एड्रेस डाला, स्लाइस। Now that you own Slice Super Card, enjoy amazing future like। एक कार्ड दिया है कंपनी के बारे में और आपको दिखाते हैं। हेलो ड्रीमर, ये भी कार्ड दिया है। इसमें कुछ स्टिकर दिया है, स्लाइस का स्टिकर है। मेन चलते हैं। निकलता इधर से, ये निकलता नहीं यार। तो ये निकलने वाला नहीं है यार। इसी तरह ये रहा कार्ड, स्लाइस का कार्ड यहाँ पर दिख रहा है आपको। इधर दिया पूरा कार्ड नंबर, इधर सब कुछ दिया है, इधर दिखा हुआ है। ये आपको मिल जाता है स्कैनर। अब कोई भी बंदा आपको पे करना चाहे पैसा, तो इस पर आपको पे कर सकता है, आपके अकाउंट में जाएगा। इतने दिया, कुछ खास दिया नहीं है। यदि आपको किस तरह ऑर्डर करना है तो मेरे चैनल डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, वहां से आप डाउनलोड, वहां से वीडियो को देखिए कैसे ऑर्डर करना है। चलिए इतना ही आज।